जाने वाला था मैं अपनी सर्विस के लिए। भेज होता है इनकी भी कुछ एक्टिवा में प्रॉब्लम हो गया। थोड़ा और दूर है, उसके बाद हम होंडा सर्विस। दूसरा बाइक से तो इजी होता है, इसको थोड़ा मुश्किल हो रहा है। ऐसा लगता है टर्न लो ले नीचे कोई रखो पैर ऊपर। थोड़ा साइड में लो, यही है, यही पे आ गया। तो फाइनली गाइस आ गया। तो अभी इनको लेकर आए हैं सर्विस सेंटर में, सामने उधर। तो देखते हैं क्या सलूशन निकल। इधर बस तो अभी फाइनली इनको एक्टिवा को छोड़ दिया शोरूम में, और अभी हम चलते हैं अपनी बाइक की सर्विस कराने। इसका आज फर्स्ट सर्विस है, चला तो ज़्यादा नहीं है, इसका टाइम हो गया था फर्स्ट सर्विस का, तो फिर सोचा चलो करा ही लेते हैं। को भी निकलना तो अभी हम पहुंच गए हैं इलेक्ट्रॉनिक सिटी। ये स्टॉप है, इधर उधर से चले जाइए। हाँ रुको भाई, ट्रेन जा रही है। यहाँ से निकल जाओ, यहाँ बस स्टॉप है ना, वहीं से मिल जाएगी। हाँ ठीक है। टाइमिंग भी हो ही गया था, बट चली तो ज़्यादा नहीं है, 341 ही चला है, इतना ज़्यादा नहीं चला है। अमाउंट इसका 500 to 750 पे सर्विस का होता है फर्स्ट सर्विस, पर अभी कुछ इशू हो रहा था इसलिए सोचा। क्या मौसम है, बारिश स्टार्ट होने वाला है। तो आ गया है अपना शोरूम, चलता है सर्विस का। ओ भाई, तो पहुंच गए हम अपना शोरूम। यहाँ तो भाई जगह ही नहीं है निकलने का, लग रहा है। तो फाइनली गाइस आ गए हम। तो मिलते हैं कुछ देर के बाद।
ओ भाई, तो कुछ ज़्यादा ही मुश्किल हो गया। भाई आए थे सर्विस के लिए और यहाँ देखा तो 57 नंबर, मतलब बोला कि कल को गाड़ी मिलेगी। हमने सोचा कल तक क्या करेंगे, इससे अच्छा अभी एक ऑप्शन और था जो उन्होंने बोला कि सुबह मॉर्निंग 8:30 लेके आए तो आपको इवनिंग तक मिल जाएगी, ओनली 1 डे में। तो सोचा ठीक है, लेके कल को लेके आते हैं और इवनिंग में लेके चले जाते हैं। अभी कुछ ना कुछ तो काम रहता ही है। दूसरा चीज, आरसी का वेट कर रहा था, 2 मंथ हो गया अभी तक आरसी नहीं आया। तो उधर पता किया ऑफिस में तो उन्होंने बोला आया था, रिटर्न हो गया। अभी मुझे जाना है चंदापुरा RTO ऑफिस, वहाँ से आरसी कलेक्ट करना। तो अभी तो मैं फ़िलहाल उधर ही जा रहा हूँ, तो देखते हैं। वहाँ से कुछ डिस्टेंस है 14 to 15 किलोमीटर। JCB तो भाई रोड बनाने वाला, स्टेट ही जाना। अभी स्टेट ही जाना है। ओ भाई क्या ट्रैफिक है, कुछ बोल नहीं सकता। भाई क्या बोलूं यार, कुछ समझ नहीं आ रहा। मैं कुछ ज़्यादा अभी न्यू है, क्या बोलना है ये देखो, क्या नहीं बोलना है अभी। वैसे भी मैं थोड़ा कम ही बोलता हूँ। मस्त जोक मारा रे, ये हंस रहे हलकट हंस। और इसमें तो कुछ ज़्यादा ही बोलना पड़ता है। ये ऑटो को ऐसा डाल देते हैं, जल्दी से किधर भी कट मारेंगे सडनली से आ जाएंगे। सोचा था आज हो जाएगा सर्विस, सही हो जाएगा, पर मुझे क्या पता था इतना क्राउड रहेगा भाई। मतलब बेंगलोर, कर्नाटका और केरला में कुछ ज़्यादा ही डिमांड है इसका बाइक का। और सर्विसिंग तो पूछो ही मत। तो सीधे चलें या हम इधर से कट मार दें? चलो इधर से चलते हैं, देखते हैं। ठीक है, हुस्कुर गेट। थोड़ा इसका भी मजा ले लेते हैं। बाइक चलाने का बहुत मजा।
आना था। अभी मैं उनको छोड़ कर फिर उधर चला गया, मुझे पता नहीं था ऐसा कि मुझे चंदापुरी जाना पड़ जाएगा फिर से। नहीं तो साथ में ले आता, उनको क्यों उधर से भेजना बता। अभी क्या कर, अभी हो गया तो हो गया, अभी इसमें क्या कर सकते हैं। मैं भी यहीं पर हूँ, तो अभी फ़िलहाल पहले हम RTO ऑफिस जाते हैं, फिर मिलकर जाते हैं बाद में। वाइज़र लगा के, गर्मी अभी ज़्यादा लगने लग गया है, वो भी थोड़ा सा धूप निकला है बस उतना ही। वो भी मेरे ख्याल से 15-20 डेज़ के बाद ऐसा कुछ धूप देखने को मिला था थोड़ा। अभी देखो आ गया फिर, बादल छाए हैं, कह रहे हैं कि हम बरसेंगे। अभी हमें और बरसना है। ये क्या कर रहे हैं, रोड की मिट्टी साफ कर। ये देखो, इसको जाना किधर, इंडिकेटर किधर दे रहा है। आगे स्प्लेंडर हेलमेट आगे रख के और डगमगा रहा है। इससे अच्छा लगा ले भाई, सेफ्टी भी रहेगा। क्यों इतना कष्ट में बाइक चलाना है भाई। ऐसा है ना, अभी देखो इधर रखोगे तो इधर से उधर, उधर से उधर हेलमेट जाएगा, चलाने के लिए भी प्रॉब्लम होगा। तो इससे अच्छा अपना सेफ्टी भी अगर लगा लोगे तो सेफ्टी भी रहेगा। अभी ऐसे फालतू में रख के बिना मतलब के, नहीं तो अच्छे से कंफर्टेबल हो रहा है चलाने के लिए, हेलमेट भी वेस्ट और खुद भी चलाने में दिक्कत। तो इससे अच्छा लगा के चलाओ, आराम से कंफर्टेबल रहेगा। ओ भाई अभी कितना है, 3 किलोमीटर। मुझे लग रहा है चंदापुरा के बिल्कुल बाहर ही, चंदापुरा का RTO ऑफिस पूरा निकल के इधर से बाहर ही आउटसाइड। भाई ये सडनली ब्रेक मार रहा है। जहाँ मर्जी वहाँ मंगा लो। ये देखो तो गाइस, ये देखो अभी हो गया है, हम पहुँचने वाले हैं। कितना टाइम और लगता है, अभी 4 मिनट्स दिखा रहा है, तो पहुँचने वाले हैं। तो देखते हैं वहाँ पर RC मिलता है या नहीं। भाई एटलीस्ट एक RC जब आया था तो कॉल तो करना है ना। अभी कॉल भी नहीं आया, कुछ भी नहीं आया, तो कैसे पता चलता है कि RC घर पे आने के बाद रिटर्न चला गया। भाई का रिएक्शन देखो भाई, जैसे गुस्से में देख रहा है। ये देखो, ये भी कैब में लगा दिया, ऊबर में, ओला में, काफ़ी अच्छा चलता है। आराम से 3 लोग उधर बैठ के जाता है। 3 मिनट। तो जो चंदापुरा की मेन मार्केट है उससे काफ़ी आगे आना है। ये देखो तो कुछ ज़्यादा ही टिरम्पा आ गया है। हाँ तो अपना तो बाइक इस भी हमें सही। अभी थोड़ा ठंडा ठंडा फील हो गया। अभी देखो कुछ देर पहले उधर धूप निकल रहा था, एकदम गर्म लगने लग गया है। अभी मुझे खुद ठंडा ठंडा फील होने लग गया, कूल कूल वेदर हो गया। तो बेंगलोर का यही है, कभी भी बारिश आ सकती है, कभी भी धूप निकल सकती है, और कहीं धूप कहीं बारिश चलता रहता है। और बेंगलोर का मौसम में जो मज़ा है वो कहीं भी नहीं, किधर भी नहीं है भाई। विदाउट हेलमेट और चल भाई चल, हेलमेट लगाओ भाई हेलमेट। हमारा डेस्टिनेशन अभी ख़त्म होने वाला है, तो मिलते हैं भाई लोगों। थोड़ा ब्रेक ले लेते हैं, जाते हैं, पता करते हैं अभी क्या होता है, देखते हैं। आई थिंक यही RTO वही। तो चलते हैं, डेस्टिनेशन हमारा हो गया एंड। ये देखो ओवरटेक, तो गाड़ी लगाते हैं यहाँ और फिर चलते हैं। तो मिलते हैं फ्रेंड देर के बाद।